आए दोस्तों, मैं आपका दोस्त नरेश जांगड़ा अपने चैनल पर सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं HMT 3511 ट्रैक्टर के डीजल पंप की स्पील कट टाइमिंग कैसे करते हैं, इसका टाइमिंग कैसे सेट करते हैं और इसमें ऐसी क्या वजह थी जो हमने इसके टाइमिंग को सेट करना पड़ा, वो भी आपको दिखाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना और लास्ट तक देखोगे ही तो पूरी जानकारी मिलेगी, क्योंकि पूरी वीडियो देखने के बाद ही पता चलता है कि इसमें ऐसी क्या वजह थी और हमने किस तरीके से काम किया है। पूरी जानकारी पूरी वीडियो देखने के बाद ही पता लगती है। और दोस्तों, हम अब इस ट्रैक्टर को स्टार्ट करके आप लोगों को दिखा रहे हैं। मैंने इस ट्रैक्टर को अब स्टार्ट कर लिया है और हम इसमें आपको दिखा रहे हैं, रेस दे के दिखा रहे हैं। आप देखो ये कैसे धुआं देगा, कैसे धुआं दे रहा है। और इस ट्रैक्टर की आवाज़ भी अच्छी नहीं है, तो बार बार हम आपको दिखा रहे हैं। देखो ये इसमें धुआं देने की प्रॉब्लम है और ये ट्रैक्टर धुआं देता है और इसकी आवाज़ भी अच्छी नहीं है। तो अब हम आपको दिखाएंगे कि इसका टाइमिंग कैसे सेट किया जाता है। तो अब हम इस ट्रैक्टर को बंद कर देंगे और ट्रैक्टर के डीजल पंप के टाइमिंग को हम सेट करके आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, अब हमने इसके जैसे ये प्लेट खोलना है डीजल पंप के, जो प्लंजरों को चेक करेंगे कहाँ किस पोजीशन पे है। और ये 13 नंबर के 2 प्लेट के बोल्ट खोल लेंगे। ये फ्राइल पे जो डिग्री होती है यहाँ से हमने डिग्रियों को देखना है। और ये दोनों बोल्ट 13 नंबर के खोलने के बाद ये प्लेट हट जाएगी। और इसके बाद में हम इसकी जो नोजल पाइप होती है, ये ऊपर से भी 17 नंबर की चाबी से और नीचे से भी हम इनको दोनों को खोल लेंगे। और ये नीचे से भी 17 नंबर की चाबी से ही खुलेगी। तो अब हम इसको आपको खोल के दिखाएंगे कि कैसे इसको खोलना है। हमने इसकी प्लेट को भी, इसकी नोजल पाइप को भी और पंप वाली प्लेट को भी 10 नंबर की चाबी से हमने खोल लेना है। तो हमने 17 नंबर की चाबी से इसकी नोजल पाइप खोलनी शुरू कर दी है। और नीचे से हम इसकी पाइप खोलने के बाद हम आपको दिखाएंगे कि इसकी चाबी 17 नंबर की चाबी से इसको ऊपर से भी कैसे खोलते हैं। तो दोस्तों, ये बिल्कुल पीछे से नोज़ल की तरफ से घूम गई थी, तो यहाँ पे हमने 14 नंबर की चाबी पीछे डॉक्टर के लगानी है नोज़ल के, और हमने लगा के इसको खोल लिया है। तो हमने इसकी नोज़ल की 1 नंबर वाली पाइप को अलग कर लिया है दोस्तों। अब हम इसके बाद में इसकी प्लेट जो हमने बताई थी पंप की जो होती है, उसकी 10 नंबर की चाबी से लेकर उसकी प्लेट को भी हम हटा लेंगे। तो दोस्तों, हमने अब इसकी यह प्लेट खोलनी शुरू कर दी है, जहाँ से हमने फ्राइल की डिग्री को चेक करना है। ये 13 नंबर के 2 बोल्ट हमने खोल लिए हैं और इस पाइप प्लेट को हमने हटा दिया है। और प्लेट हटाने के बाद हम आपको दिखाएंगे कि इसकी पंप की प्लेट के दोनों बोल्ट खोलने के बाद 10 नंबर की चाबी से हमने इसकी प्लेट के दोनों बोल्ट भी खोल लिए हैं। और दोनों बोल्ट खोलने के बाद हमने प्लेट को अलग कर दिया है। अब हमने इसकी प्लंजर की पोजीशन को चेक करना है, ताकि यह प्लंजर नीचे जाने के बाद और फिर ऊपर आना शुरू हो जाए। 1 नंबर का प्लंजर जो आगे वाला होता है, इसका 1 नंबर का प्लंजर होता है, इसको नीचे जाने के बाद जब ऊपर आना शुरू हो जाए तो इसको वहीं पे हमने रखना है। फिर डिग्री को चेक करना है। तो हमने अब इंजन घुमाना शुरू कर दिया है। तो दोस्तों, इंजन ज़्यादा घूम गया था तो वापस लो भी, हमने इंजन को वापस ले लिया है। और अब हम इसकी जो प्लंजर की दिशा है वो हम इसको नीचे ले जाने के बाद ऊपर जब बॉडी के लेवल पे आ जाएगा तो हम इसको चेक करेंगे। और दोस्तों, इसमें यह डिग्री है फ्राइल पे, हम आपको दिखाएंगे। इस पे ये डिग्री है और इसके सामने ये 14 नंबर है, 14, 16, 18, 20, 22 तक इस पे ऐसे डिग्री लिखी हुई होती हैं। तो ये दोस्तों 14 का निशान है, ये 16 का है, ये 18 है और ये 20 और 22।
तो दोस्तों हमने इसका जितनी डिग्री पे हमने टाइमिंग लेना है तो उस हिसाब से हम पहले इसको सेट करते हैं। और अब हम इसको पहले इसके जो डीजल को चेक करेंगे। तो डीजल इसमें आ रहा है, तो अब हम इसको पेचकस से धीरे धीरे सीधी दिशा में इंजन को घुमाएंगे और डीजल को कट करेंगे कि जो हमने टाइमिंग सेट किया है वो हमारा टाइमिंग सही डिग्री की दिशा में आ भी गया कि नहीं आ गया है, और जहाँ पे हमने सेट करना है वो वहाँ पे सेट हो भी गया है कि नहीं हो गया है। तो हम इसको चेक कर रहे हैं। तो धीरे धीरे हम इंजन को घुमा रहे हैं और पंप को लगा के चेक कर रहे हैं कि हमारा तेल जहाँ पे कट होगा तो उसी के सामने हमने डिग्रियों को चेक करना है। उसके बाद में तेल कट होने के बाद में तो थोड़ा और इंजन को हमने घुमाना है, क्योंकि इसमें थोड़ा थोड़ा डीजल आ रहा है। और बिल्कुल जब यह बंद हो जाएगा तो हमने इसकी डिग्री को चेक करना है। तो दोस्तों अब भी थोड़ा थोड़ा आ रहा है धीरे से, और हमने इसको घुमाना पड़ेगा सीधी दिशा में। तो अब हमारा लगभग डीजल कट हो चुका है, और अब हम इसको स्केल ऐसे रख के हमने इसको 20 डिग्री पे करना है। तो यह हमारा 20 डिग्री पे टाइमिंग है, और यह टाइमिंग बिल्कुल हमारा ठीक है और इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और इसके बाद में हम इसकी डिग्री चेक करने के बाद में आपको दिखाएंगे कि इसकी सभी फिटिंग करने के बाद हम आपको ट्रैक्टर स्टार्ट करके भी दिखाएंगे। तो दोस्तों यह डिग्री बिल्कुल ऐसे स्केल से मार्क टू मार्क मिलाना है। यह 20 डिग्री टाइमिंग है। तो दोस्तों अब हमने इसके टाइमिंग को सेट कर लिया है। अब हम इसकी फिटिंग करेंगे। मैंने आपको बताया नहीं था कि ये 17 नंबर के जो बोल्ट होते हैं ये ब्लॉक में लगे होते हैं, पंप फिटिंग होता है, इनको तीनों को लूज करना है। तीनों को लूज करने के बाद हम इसको बाहर करेंगे तो ये रिटायर होगा, अंदर की तरफ करेंगे तो यह एडवांस होगा। तो इस तरीके से हमने इसके पंप का रिटायर एडवांस करना है और इसके पंप की टाइमिंग को सेट करना है कि हमारा पंप अंदर की तरफ करेंगे तो एडवांस हो जाएगा और बाहर की तरफ करेंगे तो रिटायर हो जाएगा। तो दोस्तों हमने आपको समझाया इसमें, और अब हम इस ट्रैक्टर को पूरा कंप्लीट करके आपको ट्रैक्टर को स्टार्ट करके दिखा रहे हैं। तो दोस्तों अब हम ट्रैक्टर को स्टार्ट कर रहे हैं। ट्रैक्टर को स्टार्ट कर लिया है और इस ट्रैक्टर की आवाज़ भी बहुत अच्छी हो चुकी है, और ये ना इसमें कोई धुआं है और इस ट्रैक्टर में कोई कमी नहीं रही है। अब ये अच्छे तरीके से काम करेगा। तो दोस्तों जिन दोस्तों ने अगर जो हमारे दोस्तों को ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारे और दोस्तों और किसान भाइयों में शेयर करें और लाइक करें और एक कमेंट करें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारा हौसला बढ़ता है और हमारा हौसला बढ़ने के बाद हम खुशी खुशी एक वीडियो आपके लिए लेकर नए टॉपिक पर आते हैं और आते रहेंगे, और हमारे इस नेक काम में हमारे साथी और सहभागी बने। दोस्तों जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक लाइक ज़रूर करें दोस्तों। और हम जल्दी आप के लिए नए टॉपिक पर वीडियो लेकर आएंगे। तो दोस्तों धन्यवाद। आपका दोस्त नरेश।